જોડો કન્યા તેર માં जो टीम करना बर्फ लगाएंगे प्रोग्राम बहुत टेंशन ना गया पर आ रहा है आ जाओ ये सर दीप जी की मछली नहीं ले दी नहीं आ रही थोड़ा कर रहे बर्फ भाई अकेला खाली नहीं गए बर्फ मारी जाए आधा सीन को मच्छी जो और बर्फ को राती यही नौकरी आएंगे कोट का निकल गए रहो ये डरे गाड़ियां हां समझ दिया हाँ दासू को नौकरी से कोटलो आन में न ठरे नहीं सारी रोना है जो अरे बैठे हाँ नहीं वाला मेन तो बंदर ये कर दे बर्फ दे दो दे दी ये तो हम ऐसा हेलो हेलो बर्फ मार कर जाओ